गाइस क्या आप जानते हैं एशियन टाइम में जब अलार्म क्लॉक का इन्वेंशन नहीं हुआ था उससे पहले लोग कैसे अलार्म का यूज़ करते थे। तो उस टाइम पे जिस क्लॉक का लोग इस्तेमाल करते थे उसे कैंडल क्लॉक भी बोला जाता है। और उसमें बेसिकली होता यह था कि किसी प्लेट में कैंडल को जला के रख दिया जाता था और उस कैंडल के बीच बीच में लोग कुछ कील लगा देते थे और जैसे जैसे मोम पिघलता जाता था वो कील प्लेट में गिरती थी और जिसकी वजह से आवाज़ होता था और उस आवाज़ को लोग अलार्म के रूप में यूज़ करते थे। तो आपको ये एशियन टेक्नोलॉजी कैसी लगी इसके बारे में हमें कमेंट करके बताइए और प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा।